નમસ્કાર મિત્રો ફરી એક વખત સ્વાગત છે તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ પર આજે આપણે ધોરણ આઠના હિન્દી વિષયના પાઠ નંબર નવના અભ્યાસ અને સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન જોશું આપણી આ ચેનલ પર ધોરણ આઠના હિન્દી વિષયના બધા જ પાઠના અભ્યાસ અને સ્વાધ્યાયના સોલ્યુશનના વિડીયોની લિંક ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં આપેલ છે તો સૌપ્રથમ અહીં આપણે જોશું તેનો અભ્યાસ પ્રશ્ન નંબર એક પ્રશ્નો કે ઉત્તર દીજીએ नंबर एक प्रसाद जी ने ईटों के ढेर में बिखरी हुई भारतीय शिल्पी की विभूति किसे कहा तो जो, जो काशी के उत्तर में धर्मचक्र विहार था उसे मौर्य और गुप्त सम्राटों ने बनवाया था वह उनकी कीर्ति का प्रतीक था लेकिन अब वह अंडरहर हो चुका था उस भवन के शिखर खंडित हो चुके थे और अब वह घास और झाड़िया उग आई थी फिर भी उन टूटी हुई दीवारों और ईंटों में भारतीय शिल्प कला का भव्य झलक देखी जा सकती थी इससे ही प्रसाद जी ने ईंटों के ढेर में बिखरी हुई भारतीय शिल्प की विभूति कहा है त्यार नंबर बे संमायू के आदेश का किस प्रकार पालन हुआ वह सही था या गलत अपने विचारों में स्पष्ट कीजिए तो जो यह ज संसा हुमायूं ने मुसीबत में ममता के झोपड़ी में आश्रय लिया था इसीलिए उसकी जगह पक्का घर बनवा देने का आदेश दिया था हुमायूं के बाद उसका बेटा अकबर संसा बना उसने उस झोपड़ी की जगह एक अष्टकोणीय मंदिर बनवाया उस गगनबुंद चुंबी विशाल मंदिर में एक शिलालेख पर उसके निर्माता शहनशाह अकबर और अपने पिता हुमायूं का नाम अंकित था ममता का कहीं नाम तक नहीं था पिता का स्मारक बनवा कर अकबर ने सारा श्रेय खुद लेना चाहा दया की जिस देवी ममता ने उसके पिता को शरण दी थी उसकी अकबर ने जरा भी परवाह नहीं की यह सरासर गलत था मेरे विचार से इस तरह उसने ममता के प्रति अन्याय किया त્યાર પછી જો એ નંબર 3 કહાની કે આધાર પર મુખ્ય પાત્ર મમતા કે બારે મે કહીએ તો જો ય જબ મમતા એક વિવિધતા બ્રાહ્મણ યુતિ થી વિધવા બ્રાહ્મણ યુતિ થી લોપ ઉસે છૂતક નગ ગયા થા ઉસને स्वर्ण રૂપ મે શેરસા દ્વારા દિયા હુઆ ઉત્કોત ટુકરા દિયા થા उसे ईश्वर धर्म और हिंदू जाति पर पूरा भरोसा था ईश्वर की इच्छा के विरुद्ध व्यवहार करना उसे पसंद नहीं था। वह गीता का पाठ करती थी अतिथि को आश्रय देना वह अपना धर्म समझती थी उसके जल्व उज्जवल चरित्र और स्नेहपूर्ण व्यवहार के कारण वह आसपास के गांवों की स्त्रियों में लोकप्रिय बन गई थी त्यार जो है नंबर चार कहानी के अंतिम वाक्य को हटा कर कहानी कहिए तो जवाब एक अष्टकोण मंदिर बना और उस पर शिलालेख लगाया गया वह यह वह स्थान है जहां किसी समय ममता नामक एक दयालु स्त्री की झोपड़ी थी विपत्ति के समय उस महिला ने संसा हुमायूं को एक रात उस झोपड़ी में आश्रय दिया था हुमायूं के पुत्र अकबर ने अपने पिता को आश्रय देने वाली दया की उस देवी ममता की स्मृति में यह मंदिर बनवाया त्यार पछी जो तेनु स्वाध्याय प्रश्न नंबर एक प्रश्नों के उत्तर लिखिए नंबर एक ममता को प्रत्येक लड़ने वाले सैनिक से नफरत क्यों थी तो जो जवाब विधर्मी शेरशाह के ताई सैनिकों ने ममता के पिता का वध किया था उसी घटना के कारण ममता को प्रत्येक लड़ने वाले सैनिक से नफरत थी त्यार है नंबर बे ममता के झोपड़ी में आश्रय मांगने कौन आया तो जवाब अवसे चौसा युद्ध में शेर शाह ने विपन्न होकर शाह हुमायूं आश्रय मांगने के लिए ममता के झोपड़ी में आया त्यार पी नंबर त्रन अकबर ने अष्टकोण मंदिर कब और कहां बनवाया तो जो है जब ममता ने थके हारे और भयभीत हुमायूं को रात में अपनी झोपड़ी में आश्रय दिया था उसकी उदारता के कारण ही हुमायूं के प्राणों की रक्षा हुई थी वहां से लौटते समय हुमायूं ने अपने साथी मिर्जा को उस विधवा की झोपड़ी के स्थान पर नया घर बनवाने का आदेश दिया था बरसों बाद अब हुमायूं का पुत्र अकबर बादशाह बना तो उसे उस घटना का पता चला उसने सोचा कि जिस जगह उसके पिता के प्राणों की रक्षा हुई थी वह एक स्मारक बनाना चाहिए इस प्रकार पिता की याद में ममता की झोपड़ी की जगह अकबर ने सैतालीस वर्षों के बाद अष्टकोण मंदिर बनवाया त्यार पी जो है नंबर चार घोड़े पर सवार होते हुए पथिक ने मिर्जा से क्या कहा तो जो है जवाब घोड़े पर सवार होते हुए पथिक ने मिर्जा से कहा कि उस स्त्री को मैं कुछ दे नहीं सका इस स्थान पर उसका पक्का घर बनवा देना क्योंकि मैंने विपत्ति में यहाँ विश्राम पाया है तार पे जो है नंबर पाँच किस बात से पता चलता है कि ममता सबके सुख दुख की सहभागिनी थी जो यह जवाब गाय गाँव की दो तीन स्त्रियां वृद्धा और नज... जर, जर शरीर वाली ममता की सेवा कर रही थी इससे पता चलता है कि ममता गांव वालों के सुख दुख की सहभागिनी थी त्यार पछी जो या अगर प्रश्न नंबर चार बे नीचे दिए गए वाक्यों को निर्देश के अनुसार भिन्न भिन्न भिन कालों में परिवर्तन कीजिए जो है नंबर एक राम के बारे में अनेक कहानियां प्रचलित है भूतकाल जो है राम के बारे में अनेक कहानियां प्रचलित थी नंबर बे सुबह होने पर हिना अपने, अपने बेटे को साथ लेकर उद्यान में गई भविष्यकाल जो जब सुबह होने पर हिना अपने बेटे को साथ लेकर उद्यान में जाएगी त्यार नंबर त्रन प्रिया का गृह कार्य जल्दी समाप्त तो हो गया भविष्यकाल जो जब प्रिया का गृह कार्य जल्दी समाप्त तो हो जाएगा नंबर चार हर्ष आज उपवास करेगा बुध काल जो ये जब हर्ष ने आज उपवास किया नंबर पाँच मनोज अक्सर जागता रहता था वर्तमान काल जो ये जब मनोज अक्सर जागता रहता है त्यार पछी जो है प्रश्न नंबर त्रण शब्दों के अर्थ देख कर वाक्य के प्रयोग कीजिए जो है नंबर एक दुहिता तो जवाब आवशे पुत्री वाक्य बन सीताजनक की दूरित थी नंबर बे वेदना तो पीड़ा यानी दर्द तो जब अवसे औषधि से मेरी वेदना दूर हो गई नंबर त्र उत्कोट यानी कि रिश्वत तो वाक्य बन से सरकारी पद पर रहकर उसने कभी उत्कोट नहीं लिया त्यार नंबर चार जीर्ण तो पुराना यानी फटा वाक्यबंध से कीमती वस्त्र पहनने वाली महिला अब जीर्ण वस्त्र पहनती थी नंबर पाँच आतताई तो जब अत्या से अत्याचारी वाक्यबंध से आतताई शांति और प्रेम की भाषा नहीं जानता त्यार पी जो है प्रश्न नंबर चार नीचे लिखी कहानी एक वचन में है इसे बहुवचन में लिखकर उच्च स्वर में पढ़िए अँ जो कहानी है चेतमारे एक वचन में बहुवचन में अनेक चिड़िया पेड़ पर रहती थी उनके घोंसले जंगल में पास थे घोंसलों में उनके तीन बच्चे थे वे अपने बच्चों के साथ रहती थी एक दिन कई शिकारी वहां आए वे चिड़ियों को मारना चाहते थे चिड़ियों ने बच्चों को घोंसले में सिर नीचे कर बैठने को कहा वे खुद वहां से उड़ गई और पत्तों में छिप कर बैठ गई शिकारी चिड़ियों को न देख वहां से चले गए तार जो है प्रश्न नंबर नीचे शरीर के कुछ अंगों के चित्र दिए गए हैं। प्रत्येक अंग से संबंधित तीन तीन मुहावरे अर्थ सहित लिखकर वाक्य में प्रयोग करें। तो जो पेलु अपेलु आंख नंबर एक आँख आना आँख लाल होकर इसमें पीड़ा होना वाक्य बन से आजकल शहर में आंखें आने की बीमारी फैली हुई है नंबर बे आँख जाना अंधा होना वाक्य बन से आंखें जाने से वह पढ़ाई न कर सका नंबर त्रन आँखें फेरना उपेक्षा करना वाक्य बन से समय बुरा आने पर मित्र भी आंखें फेर लेते हैं त्यार पची से कान नंबर एक कान देना ध्यान से सुनना वाक्य बन से कृपया आप कान देकर मेरी मेरी बातें सुने नंबर बे कान खाना बक बक करना वाक्य बन से आप पहले इसकी बात सुन लीजिए यह काफी देर से कान खा रहा है त्यार नंबर त्र कान खड़े करना चौकना ना होना सावधान होना वाक्य बन से गोली के आवाज सुनते ही हिरण के कान खड़े हो गए त्यार पछी छे सिर जो है नंबर एक सिर उठाना बगावत करना वाक्य बन से राजा कमजोर हुआ तो सामंत सिर उठाने लगे नंबर बे सिर नीचा होना लज्जित होना पराजित होना वाक्य बन से चोरी पकड़ी जाने पर नौकर का सिर नीचा हो गया त्यार नंबर त्र सिर पड़क कर बैठना पछताना वाक्य बन से मौके का फायदा न उठा पाने वाले ही अंत में सिर पड़ कर बैठते हैं त्यार पी जो हाथ नंबर एक हाथ आना मिलना वाक्य बन से कई दिनों के बाद एक अच्छा मौका हाथ आया है त्यारे नंबर बे हाथ मलना तो पछताना वाक्य बनसे अवसर चुक गए तो हाथ मलते रहोगे नंबर त्री हाथ फैलाना मदद मांगना वाक्य बनसे हे ईश्वर मुझे कभी किसी के सामने हाथ न फैलाना पड़े त्यार पी जो है प्रश्न नंबर छ रूपरेखा के आधार पर कहानी लि लिखिए એ જે રૂપરેખા આપેલી છે તેના પરથી આપણે એક કહાની લખવાની છે જતો જોઈએ તે કહાની કૃતજ્ઞતા अथवा સિંહ ઓર ગુલામ ગ્રીસ દેશ કા એક રાજા બહુત નિર્દયી થા ઉસકે યહા અનયક ગુલામ થે વ ઉનસે સખત મંજૂરી કરાવતા થા એક બાર એક ગુલામ ને ચોરી સે એક ફલ ખાલિયા ગુલામ અભી લડકા હી થા फिर भी राजा ने उसे कठोर दंड देने का निश्चय किया दंड के वजह से वह गुलाम जंगल में भाग गया वहां एक झाड़ी में छिप कर बैठ गया झाड़ी में बैठे गुलाब लड़के ने एक सिंह के कराने की आवाज़ सुनी लड़का झाड़ी से निकलकर सिंह के पास आया उसे लगा कि सिंह के पैर में कुछ तकलीफ है इसने सी के पैर का दाया पंजा उठाकर देखा उसमें एक बड़ा कांटा घुस गया था लड़के ने धीरे से वह कांटा निकाल दिया सिंह की पीड़ा दूर हो गई इसके बाद दोनों में मित्रता हो गई गुलाम लड़के को पकड़ने के लिए राजा के सिपाही चारों ओर घूम रहे थे उन्होंने लड़के को जंगल में देख लिया वे उसे गिरफ्तार कर राजा के सामने ले गए राजा ने लड़के को मौत की सजा सुनाते हुए कहा इससे भूखे सिंह के सामने डाल दिया जाए जंगल से सिंह लाया गया इससे कई दिनों तक भूखा रहा गया फिर एक दिन लड़के को उसके पिंजड़े में बंद कर दिया भूखा सिंह उस लड़के को खाने के लिए जपटा परंतु एकदम रुक गया वह उस लड़के के पैर चाटने लगा वास्तव में यह वही सिंह था जिसके पैर से उस लड़के ने काटा निकाला था लड़के के प्रति सिंह के स्नेहपूर्ण व्यवहार ने सबको चकित कर दिया राजा भी इससे बहुत प्रभावित हुआ इसने कहा जब जंगल का राजा इस लड़के के प्रति दयालु है तो मुझे भी इस पर दया करनी चाहिए ऐसा सोचकर उसने लड़के का क्षमा कर दिया उसने सिंह और लड़के को गुलामी के बंधन से मुक्त कर दिया सिख सचमुच खुखार पशु भी अपने साथ किए गए उपकार को नहीं भूलते त्यार प्रश्न नंबर सात चित्र के आधार पर कहानी लिखिए। लिखी अलू है एक कहानी लिखवाइए पुराने समय में आज की तरह आने जाने के साधन न थे साधारण लोग पैदल ही यात्रा करते थे इन्हीं दिनों की घटना है एक बुढ़िया लड़की लकड़ी टेकती हुई किसी काम से दूसरों दूसरे गांव जा रही थी गर्मी के दिन थे दोपहर होते होते धूप तेज हो गई बुढ़िया को जोर की प्यास लगी थकावट और प्यास के कारण वह आगे न चल पाई और रास्ते के किनारे एक पेड़ के नीचे बैठ गई जा आते जाते लोगों से वह पानी मांगती थी पर उस प्यासी बुढ़िया पर किसी को तरस न आया एक बालक ने उस बुढ़िया की आवाज सुनी उसका घर पास में ही था वह दौड़कर घर से लौटा भरकर पानी ले आया बुढ़िया ने पानी पिया उसकी जान में जान आ गई बालक आग्रह करके बुढ़िया को अपने घर ले गया और चार पाई पर बिठाया बुढ़िया को बहुत आराम मिला उसने लड़के को अपनी बाहों में ले लिया और बोली तू सचमुच बहुत बहुत अच्छा बच्चा है त्यार जो प्रश्न नंबर आठ नीचे दिए गए शब्दों में से સંગના સર્વનામ વિશેષણ પહચાન કર વર્ગીકૃત કીજીએ ઓર ઉનકા વાક્ય મે પ્રયોગ કીજીએ તો અહીં જે શબ્દો આપેલા છે તેને આપણે સંગના સર્વનામ અને વિશેષણમાં આપણે વર્ગીકૃત કરવાના છે તો સૌપ્રથમ એ સંગના તો તેમાં આવશે હિમાલય બડોદા સપના સાબરમતી ગુજરાત ત્યાર પછી છે સર્વનામ તો મુજે તુમહે ઓર હમારા વિશેષણ खट्टा सुंदर छोटा और होशियार ત્યાર પછી જોઈએ હવે તેના વાક્યો નંબર 1 સંગના વાક્ય જેમ કે હિમાલય તો હિમાલય વિશ્વ કા સૌથી ઊંચા પર્વત હે બરોડા તો બરોડા ગુજરાત કા એક બડા શહેર હે સપના સપના અચ્છી લડકી હે સાબરમતી અમદાવાદ સાબરમતી નદી કે કિનારે બસા હે ગુજરાત હમારે પ્રદેશ કા નામ ગુજરાત હે त्यारो नंबर मुझे मुझे अपना देश अच्छा लगता है तुम्हें माँ तुम्हें बुला रही है हमारा भारत हमारा देश है त्यार पोया नंबर त्रन विशेषण वाक्य खट्टा वह आम खट्टा है सुंदर यह स्थान बहुत सुंदर है छोटा मोहन छोटा लड़का है होशियार હોશિયાર લડકે કભી પીછે નહીં રહે તો આ વિડિયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો અને દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો ફરી મળીશું આપણે એક નવા પાઠના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે